क्या आपने कभी सोचा शुतुरमुर्ग पत्थर और लोहे के टुकड़े क्यों निगलता है? ये आदत पागलपन नहीं, खालिस हिकमत है। शुतुरमुर्ग को देखकर अक्सर लोग हैरान होते हैं कि ये पत्थर क्यों खा लेता है। असल वजह बहुत सादा है। शुतुरमुर्ग के दांत नहीं होते, इसलिए वो खुराक चबा नहीं सकता। ये बीज, सख्त फल, घास और कीड़े सीधा निगल लेता है। अब कुदरत ने इसके पेट में एक मजबूत हिस्सा बनाया है जिसे गिजर्ड कहते हैं। शुतुरमुर्ग छोटे छोटे पत्थर निगलकर इसी गिजर्ड में जमा रखता है। ये पत्थर चक्की की तरह खुराक को रगड़कर पीस देते हैं, जिससे खुराक बारीक होती है और हजम आसान हो जाता है। वक्त के साथ ये पत्थर घिसकर छोटे हो जाते हैं और जिस्म बाहर निकाल देता है। फिर शुतुरमुर्ग नए पत्थर निगल लेता है। अल्लाह ने हर मखलूक के लिए बका का अपना खास निजाम रखा है। सुभान अल्लाह।